नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। दोस्तों, अभी तक तो कई राज्य भीषण ठंड, कोहरे और शीतलहर की चपेट में थे, लेकिन अभी अभी मौसम विभाग ने 6 राज्यों में भारी बारिश की संभावना जताई है। वहीं साथियों, बर्फीली हवाओं से तापमान अचानक से गिरने वाला है। दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में बारिश की संभावना जताई गई है। बारिश की वजह से ठंड के बढ़ने की भी आशंका है। जानकारी के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से बनने वाले चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र और अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी से चलने वाली नम हवाओं की वजह से 23 और 25 जनवरी के बीच पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान में बारिश की संभावना जताई गई है। वहीं साथ ही बता दें कि जो प्राइवेट मौसम एजेंसियां हैं, इनमें दोस्तों स्काईमेट एजेंसी ने भी इस बात की संभावना जताई है। एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ लगातार दूर होता जा रहा है। राजस्थान के उत्तरी भागों पर मौजूद चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र भी दूर हो जाएगा। इसके बाद स्थिति ज़्यादा स्पष्ट हो सकेगी। हालांकि उत्तर पश्चिम भारत में ठंडी बर्फीली हवाओं का चलना शुरू हो गया है। इसकी वजह से दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और पंजाब के कुछ इलाकों में तापमान में गिरावट देखने को मिली है। वहीं दिल्ली में धूप निकलने के बावजूद शीतलहर जारी है। इधर राजस्थान में भी शीतलहर का कहर लगातार जारी है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक ये बर्फीली हवाएं मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान में ठिठुरन और भी बढ़ाएंगे। जानकारी के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में तापमान गिरकर मात्र 3 डिग्री तक आ सकता है। अब सवाल उठता है कि इस शीतलहर से लोगों को कब तक राहत मिलेगी। तो मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक राजस्थान और गुजरात में 18 जनवरी से तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल सकेगी, लेकिन वहीं 23 से 25 जनवरी के बीच बारिश की भी संभावना जताई गई है। साथियों, बताते चलें, उत्तर भारत में शीतलहर और कड़ाके की ठंड बढ़नी शुरू हो गई है, जिससे उत्तर भारत में जो रेलवे है इस पर भी प्रभाव पड़ रहा है। और जो ट्रेन है, कई ट्रेन कैंसिल करनी पड़ रही है, तो कई ट्रेन लगभग 1 घंटे से 7 घंटे तक लेट चल रही है। वहीं विमानों पर भी इसका प्रभाव दिखाई दे रहा है। तेज सर्द हवाओं से एक बार फिर शिमला जैसी सर्दी देखने को मिल रही है। आसमान में बादल छाए हुए हैं, जिसके कारण एक बार फिर से ठंडक बढ़ गई है। हालांकि मौसम विभाग ने पहले ही चेतावनी जारी कर दी थी। तो साथ ही बता दें कि मौसम विभाग ने पहले चेतावनी दी थी कि 14 जनवरी से फिर एक बार बर्फीली हवाएं चलेंगी, जिस वजह से ठंडक फिर बढ़ेगी। इतना ही नहीं, इस बार ठंडक में मिनिमम तापमान बेहद कम होने का भी अनुमान जताया गया है। वहीं बीते शाम को मौसम ने करवट ली तो एक बार फिर लोग घरों में दबकते नजर आए, क्योंकि इस बार यह सर्दी लोगों के लिए बेहद जानलेवा साबित हुई है। साथ ही बता दें कि उत्तर प्रदेश के कानपुर में 100 से अधिक लोगों की ब्रेन स्ट्रोक और हार्ट अटैक से मौत हो गई, जिस वजह से लोगों के अंदर ठंडक को लेकर दहशत का माहौल है। डॉक्टरों का कहना है कि लोगों को सर्दी से बचाव के लिए सारे उपाय करने चाहिए। दिल और दिमाग के मरीजों को सहूलियत बरतने की जरूरत है। गर्म जगह से एकदम से खुले में ना निकले। अगर बीपी की दवा खाते हैं तो उसे समय से लेते रहें। जब तक धूप ना निकले, घर के बाहर टहलने के लिए बिल्कुल भी आप न निकलें। तो अब सभी साथियों को पता लग गया है कि अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से जो चक्रवाती तूफान उठा है दोस्तों, उसकी वजह से लगभग 23 से 25 जनवरी के बीच पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान, दोस्तों ये 6 राज्य हैं, यहाँ पर भारी बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम से जुड़े सभी राज्यों के बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं, ताकि आपके ग्राम क्षेत्र ढाणी से संबंधित मौसम की सारी अपडेट आप तक पहुंचा सके। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, अभी ही सब्सक्राइब कर लें और पाएं लेटेस्ट मौसम से जुड़ी बिल्कुल ताज़ा जानकारी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।